كَثِيرًا كَثِيرًا أَمَّا بَعْدُ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور برادران عزیز, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زندگی کے ہر موڑ پر, ہر منزل پر, ہر قدم پر آداب اور اعمال سکھلائے ہیں, جن پر عمل کرنے کے بعد ہماری زندگی میں اطمینان اور سکون, اللہ رب العزت اس کی برکت سے پیدا فرما دیتا ہے. اللہ رب العزت نے ہر انسان کا یہ مزاج رکھا ہے کہ جب وہ کوئی مشقت کا کام کرتا ہے, کام کاج کرتا ہے تو تھک جاتا ہے, اس تھکاوٹ کو دور کرنے, صلی اللہ علیہ وسلم نے تھکاوٹ کو دور کرنے کا ایک عجیب و غریب وظیفہ اس امت کو دیا ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابزادیوں میں سے ایک ہیں حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی اولاد میں سب سے زیادہ ان سے محبت تھی, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صحابزادیوں میں, اولادوں میں یہ واحد ہستی ہیں کہ جن کا انتقال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے 6 مہینے کے بعد ہوا ہے. باقی جتنی اولاد ہیں جو صاحبزادے ہیں وہ تو شیر خوارگی ہی کے زمانے میں دنیا سے رخصت ہو گئے, اور باقی 3 صاحبزادیاں اپنی ایک عمر کو پہنچ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں رخصت ہو گئیں. یہ واحد صاحبزادی ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان سے اتنی محبت فرماتے تھے کہ جب حضور علیہ السلام کے گھر میں تشریف لاتی, حضور علیہ السلام اپنی مبارک چادر ان کے لیے بچھاتے تھے. حضرت اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مرض وفات میں تھے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا آئیں, کیفیت دیکھ کر رونے لگی کہ محسوس یہ ہوتا ہے کہ میرے ابا اس بیماری میں رخصت ہو جائیں گے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے روتے ہوئے دیکھا تو قریب بلایا, کان میں کوئی بات کہی, ہنسنے لگی, تھوڑی دیر میں چلی گئیں, اور حضور علیہ السلام کے گھر مبارک حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں انتقال ہوا ہے حضور علیہ السلام کا. اس گھر کی دیوار اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے گھر کی دیوار بالکل ملی ہوئی ہے, آج بھی مسجد نبوی میں موجود ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال ہو گیا, پھر کسی وقت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس آئیں تو اما عائشہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا, بیٹی وہ کیا بات تھی, تم رو رہی تھی؟
और हुजूर अलैहिस्सलाम ने तुमसे कोई बात कही, तुम हंसने लगी, तो फरमाने लगी हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के मैं रो इसलिए रही थी कि इस मरज में मुझे महसूस हुआ कि आपकी वफात हो जाएगी, मुझे रोना आया, मैं रोई। और मेरे अब्बा जान ने जब ये देखा हुजूर अलैहिस्सलाम ने, तो मुझे करीब बुलाकर कान में ये बात कही कि बेटी रोने की बात नहीं है, मेरे अल्लाह ने मुझे ये बतलाया है कि मेरे रिश्तेदारों में जो सबसे पहले मेरे बाद इस दुनिया से जाएगा, इंतकाल होगा, वो तुम होगी। मुझे हंसी आ गई, मैंने कहा फिर तो बस बात बन गई। हुजूर अलैहिस्सलाम बड़ी मोहब्बत फरमाते थे। एक दिन हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा को उनके शोहर हजरत अली करम अल्लाह ताला वजहू ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास भेजा कि मशकीजे में पानी भर के दूर से लेकर आती हो, कमर में दर्द हो जाता है, हाथों में जब तुम चक्की पीसती हो, वो चक्की भी मस्जिद नबवी में आपके घर में रखी हुई है, जब चक्की पीसती हो तो तुम्हारे हाथों में गट्टे पड़ गए हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम के पास माल गनीमत आया, कुछ बांदियाँ कुछ खादिमाएँ आई हैं, जाके हुजूर अलैहिस्सलाम से अर्ज करो एक हमें भी दे दें, ये मुशक्क़त से जान छुट जाएगी। अब हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर अलैहिस्सलाम के पास आईं। अब देखिए वजीफा तो उनको बतलाया, लेकिन इसकी खासियत सबके साथ आम रखी ना, सिर्फ उनके लिए नहीं था, पूरी उम्मत के लिए। अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़ी मुशक्क़त में होती हूँ, पानी भर के लाती हूँ, चक्की पीसती हूँ, मैं दिन भर में थक जाती हूँ, कोई एक खादिमा हमें भी इनायत फरमा दे। वो बांदियों का गुलामों का दौर था ना, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इससे बेहतर चीज तुम्हें नहीं दे दूँ। अल्लाहु अकबर, इससे बेहतर चीज। अरस के या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत ही अच्छा हो जाए, इससे बेहतर हो जाए। आपने फरमाया जब रात को सोया करो, सोने से पहले 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 33 मरतबा या 34 मरतबा अल्लाहु अकबर। और अगर 33 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ो तो एक मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया करो ना, 100 आदत पूरे हो जाएंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जब रात को ये पढ़कर सोगी तो तुम्हारी सारी थकन सोने से पहले उतर जाएगी। देखें कैसा वजीफा है। इन तस्बीहात को कहते हैं तस्बीहात फातिमा, उनकी तरफ निस्बत हो गई इसकी, ये मशहूर हो गई और ये नमाज के बाद भी पढ़ी जाती हैं। हमें चाहिए कि हम इसकी आदत डालें, घर में ख्वातीन को भी बतलाएं और बच्चों को भी बतलाएं कि नमाज के बाद पढ़ा करें। ऐसी नमाज जिन नमाजों के बाद सुन्नतें नहीं हैं, जैसे फजर और मगरिब, उनमें फजर और असर, उनमें नमाज पढ़ते ही फर्ज के बाद तस्बीहात फातिमा पढ़ें, बाद में दुआ करें, ये फर्ज वाजिब नहीं है। जो पढ़ेगा उसको इसका अजर मिलेगा, उसको फवाइद मिलेंगे। जिसको बहुत जल्दी है फर्ज, जैसे सफर की हालत में कोई असर पढ़ रहा है तो अब वो असर की नमाज पढ़ के मुख्तसर दुआ करें चला जाए। और जिन नमाजों के बाद सुन्नतें हैं, उन नमाजों में सुन्नतों के बाद इनको पढ़ें। 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर। बहुत मुख्तसर है, हर एक को याद है, सिर्फ आदत डालनी है। और जब ये आदत हमें पड़ जाएगी, और हमारे जैसे हम खाना खाते हैं लुकमा बनाकर, आदत है, कभी ऐसा तो नहीं हुआ लुकमा बनाएं और आँख में चले जाए, वो तो मुंह में ही जाएगा, कितनी आदत है। जब हमें इसकी आदत हो जाएगी तो ये तस्बीहात हमारी ग़िज़ा बन जाएंगी, और जब ग़िज़ा बन जाएंगी तो इसके फ़वाद हम सबको मिलेंगे इंशाअल्लाह। इसलिए नमाजों के बाद इनको पढ़ने की आदत बनानी चाहिए,
और घर में और ख्वातीन को और बच्चों को और ख़ुद भी रात को सोने से पहले जहाँ सूरतुल मुल्क की तिलावत करें, उसके बाद इसको भी पढ़ लें। सूरतुल मुल्क की भी कितनी फजीलत है कि एक आदमी, एक मुसलमान इसको रोज़ाना सोने से पहले इशा के बाद पढ़ने की आदत डाल ले और रोज़ाना पढ़े। तो मरना तो है भाई, सबने कब्र में जाना है, तो कब्र में जो अजाब होता है ये सूरतुल मुल्क उस साहिब कब्र को अजाब से महफूज रखती है, हदीस शरीफ में आता है। इसलिए ये बातें छोटी छोटी हैं बज़ाहिर, लेकिन इनके फवायद, इनके नतायज बहुत बड़े हैं ना। हमें चाहिए कि हम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बतलाए हुए इन आमाल को अपनी ज़िंदगी में जारी करें, हम इस पर आमिल बनें। और जब आमिल बन जाएंगे तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जहाँ सुन्नत मुबारक अदा होगी, वहीं हमें इसके फवायद और नतायज भी मिलेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आपको सबको अमल की तौफीक अता फ़रमाएँ। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुन्नत पढ़ लीजिए।